नहीं कटा रहता, इसी समय ये इलायची पाउडर डाल देते हैं ताकि अच्छे से मिक्सअप हो जाए। बहुत से लोग बाद में डालते हैं, उतारने के बाद हम डाल देते हैं। बस ये भी पकना शुरू हो जाएगा। इस पॉइंट पर भी अपने आप को दूर रखते हैं क्योंकि ये जब पकता है तो उछलता है बहुत ज़्यादा, इसलिए थोड़ा हाथ वाथ बचा के भी है ना, जल जाओ ये भी नहीं जरूरी है। कुकिंग इज द आर्ट। हाय एवरीवन, नमस्कार, सलाम, राम राम आप सभी को। वेलकम बैक टू द इंडियंस फैमिली न्यू के ब्लॉग। आशा करती हूँ आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे, जहाँ भी होंगे सुरक्षित होंगे। बहुत ढेर सारा प्यार आप सभी को। और ये जो आपको सारा दिख रहा है यहाँ पे पूजा स्थान पे, ये हमने पूजा करी है। हम औजारों का यूज़ करते हैं। तो आज है चित्रगुप्त भगवान की पूजा, तो हमने सारे औजार रख दिए हैं, जितने भी सारे टूल्स हैं उनकी पूजा करी है। कलम दवात की पूजा होती है आज के दिन। तो कलम दवात, यहाँ दवात तो कोई यूज़ करता नहीं है, तो उसकी जगह मैंने कलम रख दिए हैं, कंप्यूटर्स रख दिए हैं, सॉरी लैपटॉप्स रख दिए हैं, मोबाइल्स में बच्चे भी पढ़ाई करते हैं वो सब कुछ रख दिया है, क्योंकि आजकल ज़्यादातर बच्चे कंप्यूटर पे ही काम करते हैं। तो आज के दिन ना कोई लिखाई होगा ना पढ़ाई होगा। तो सारे जो भी क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड, जो भी हमारे पैसा आने की के स्रोत होते हैं, वो सारी चीज़ें यहाँ रख दिया गया है और सबकी पूजा करी हैं। आज के दिन हम अवॉइड ही करते हैं कि हम पैसा यूज़ ना करें, कहीं पैसा बाहर खर्च ना करें। तो अब ऐसे इमरजेंसी पड़ जाए तो नहीं कह सकती हूँ, बट करना ही पड़ता है, बट अवॉइड करते हैं। अच्छा, अभी यहाँ क्वेश्चन आएगा, मैं गोवर्धन पूजा नहीं की हूँ। तो गोवर्धन पूजा मैंने कभी नहीं देखा है कैसे करते हैं, तो इसलिए मुझे नहीं मालूम है कि गोवर्धन भगवान को कैसे बनाया जाता है, क्योंकि मेरी दादी नहीं करती थी उस दिन। वो नेक्स्ट डे चित्रगुप्त भगवान की ही पूजा होती थी। तो कलम दवात की पूजा होती थी आज के दिन, तो हम वही करते हैं। और यहाँ पे थोड़ा सा रामकृष्ण की तबीयत ख़राब है, तो मैंने इनका मसाज किया है और बस पूरे दिन कुछ नहीं किया, बच्चों के साथ ही इनको लेकर बैठी रही हूँ। और ये अपना टीवी देख रहे हैं और थोड़ी देर ये खेले भी हैं। ये देखिए कुशन लगा के इन्होंने जाने क्या बनाया हुआ था, इसी पर ये क्रॉस कर कर के खेल रहे थे। तो ये दिन तो ऐसे ही चला गया। और जब बच्चों की तबीयत ख़राब होती है, क्रैंकी होते हैं, तो कुछ भी ये करने नहीं देते। तो बस इन्हीं के साथ रही हूँ पूरे दिन। उसके बाद अब मैं आपसे मिल रही हूँ संडे को, भाई दूज के दिन। तो आज मैं यहाँ से जितने भी भोग हैं लक्ष्मी माता के, वो वैसे तो भोग लिया जा चुका है, लेकिन ये जो भोग हम रखते हैं और ये 3 दिन तक जो हमारी ये अखंड ज्योत जलती है, आज ये ज्योत आप देख रहे होंगे नहीं जल रही है। तो आज ये ज्योत हम नहीं जलाएंगे। और जो भी मिठाई है, प्रसाद है, यहाँ पे कुलिया रखी जाती है। मिट्टी की कुलिया होती है, उसमें जो शक्कर की मिठाई आती थी, उसमें खिलौने बने हुए जो शक्कर वाली मिठाई आती है अपने इंडिया में, वो सब रखे हुए होते हैं। वो सब हटाए जाते हैं और भैया दूज के दिन भाई की को टिक्का करके और बनाए यहाँ पर खिलाया जाता है। और ये मैं चांदी के बर्तन दिखा रही थी। तो मैं कुल्हिया तो यहाँ मिलता नहीं मुझे डेली डेली, हमेशा हर बार। तो मैं इसी चांदी के बर्तन में ही भगवान लक्ष्मी माता को भोग लगाती हूँ, गणपति को भोग लगाती हूँ। और वही फिर उठा के भोग जो है बच्चों को खिला दिया जाता है। और बहन के द्वारा कुछ मीठा बनाया जाता है, तो इस बार मैंने प्रियंका से कुछ मीठा बनवाया है। तो यहाँ पहले तो मैं जो चित्रगुप्त भगवान जी की पूजा करी थी कलम दवात की, वो सब मैं हटा दे रही हूँ, क्योंकि आज ये चौकी पूरी हटाऊंगी और सब ये पैक करके रख दूंगी नेक्स्ट दिवाली के दिन के लिए। यहाँ से सब कुछ क्लीन करके तो पहले तो पूजा करवाऊंगी बच्चों से। तो यहाँ मैंने सब इकट्ठा कर दिया है। ये प्रसाद है, ये जाएगा इसकी जगह। मैंने और साथ में मैंने प्रियंका से हलवा बनवाया है। तो हलवा बनाने का वही रीत है, कहते हैं कि बहन के द्वारा अगर कुछ भी बना के थोड़ा सा खिलाया जाए भाई को, तो जो भी यमदंड होता है वो उससे हमें मुक्ति मिलती है। तो
तो बस वही मैं रिचुअल फॉलो करने की कोशिश कर रही हूँ यहाँ पर। तो प्रियंका इस बार जो है हलवा बनाने लायक हो गई है, अब वो थोड़ा थोड़ा सा बनाना चीज़ों को सीख रही है। तो उसी टास्क में ये भी है, मैंने उसको आज हलवा बनाने का टास्क दिया है। लास्ट टाइम कुछ दिन पहले उसने तहरी बनाई थी, मैंने उसके शॉर्ट्स भी शेयर किए थे आपके साथ। मैंने डिटेल में वीडियो भी रिकॉर्ड किया है, आपको कहेंगे तो मैं शेयर कर दूँगी। तो यहाँ मैं वही उसको सूजी के लिए मैं समझा रही हूँ, हलवा का बता रही हूँ कि कैसे बनाया जाता है। तो थोड़ा थोड़ा मैं भी उसकी हेल्प कर दे रही हूँ कि कहीं कहीं, क्योंकि बहुत ही फास्ट हैंड की ज़रूरत होती है। तो उसको अभी उतना आदत नहीं है, इतना हाथ जल्दी जल्दी चलाने की जितना हम लोग को प्रैक्टिस है बनाते बनाते। बट अभी तो वो बस सीख रही है ना, तो इस वजह से उसको धीरे धीरे स्लो काम करने की आदत है। तो मैंने कहा थोड़ा फास्ट कुछ जगह पे थोड़ा सा फास्ट काम करना चाहिए, नहीं तो चीज़ें जलने का डर होता है। और भैया दूज तो हम लोग मनाते हैं, बहुत से फेस्टिवल मनाते हैं, बहुत से व्रत करते हैं, लेकिन बहुत सी चीज़ों का मतलब नहीं जानते कि क्यों मनाया जाता है, क्यों ये व्रत किए जाते हैं। तो कभी कभी इनको भी जानना ज़रूरी होता है। हम करते तो हैं बट हम उसके बारे में नहीं जानते। तो ऐसी मान्यता है कि यम द्वितीया भी कहते हैं भैया दूज को। और आज के दिन यमुना नदी के पास यम देवता गए थे, यमराज देवता गए थे उनसे उनसे मिलने। तो वहाँ पर यमुना, क्योंकि वो उनकी बहन थी, यमुना नदी उनकी बहन थी, ऐसी दादी मेरी कथा बताती हैं। तो वो उनको टीका करी थी और उस दिन कुछ बनाकर उन अपने हाथों से उनको खिलाया था उन्होंने। तभी से ये यम द्वितीया, और मतलब बहन के द्वारा खिलाने की वजह से उन्होंने भोजन ग्रहण किया। तो भाई को तिलक भी किया। भाई दूज मनाने की परंपरा आज तक चली आई है। तो ऐसे मान्यता है, ऐसे बताती थी। तो हम मुझे वही याद आ गया, तो मैंने सोचा आपको भी बताती हूँ। बहुत से लोग जानते भी होंगे, ऐसा नहीं है। और भी कोई कथा जानते हो तो आप भी हमारे साथ शेयर कर सकते हैं कमेंट के ज़रिए। तो मैं तो यही जानती हूँ कि यम भगवान गए थे अपनी बहन के पास, तो उन्होंने उनको कुछ भोजन कराया था, टीका लगाया था। उसी दिन से हम इसे यम द्वितीया बोलते हैं। तो बस यहाँ मैं प्रियंका को वही समझा रही हूँ कि क्यों भाई दूज मनाते हैं और अपने हाथों से बनाकर खिलाने की क्या प्रथा है, क्यों ये परंपरा चली आ रही है। तो यहाँ मैं उसको बोल रही हूँ कि अपने आप को हाथ बचा के दूर रख के काम करते हैं, नहीं तो हाथ जलने का भी डर होता है। सेफ है, मतलब कहते हैं ना कि कुकिंग इज़ द कला, कुकिंग इज़ द आर्ट। सो कुकिंग आर्ट भी है, और रुचि भी होनी चाहिए इन सब चीज़ों में। तो प्रियंका को रुचि है बनाने में, बट ये है कि डांट वाट ना पड़े। कभी कभी उसको मेरी डांट भी पड़ जाती है। ऑफ कोर्स जाहिर सी बात है, कभी कभी सावधानी नहीं बरतेगी तो डांट तो पड़नी ही है। क्योंकि कुछ चीज़ें होती हैं ना, बहुत बार आप बता चुके होते हो, जब बच्चे लापरवाही करते हैं तो कभी कभी गुस्सा आ ही जाता है। तो कभी वो साइड भी हो जाती है। अब देखो यहाँ पे मैंने कई बार उसको बताया कि किस फिंगर से तिलक करते हैं, लेकिन फिर भी वो भूल गई। तो बच्चों को ऐसे ही टाइम टू टाइम याद दिलाना पड़ता है। तो आज उसने जो है अभी गलती किया, तो मैंने उसको फिर बताया कि उसको जो है किस फिंगर से तिलक किया जाता है। जो हमारी लेडी फिंगर के बगल वाली जो फिंगर है, हम तिलक उससे करते हैं, मिडिल फिंगर से नहीं करती, या किसी और फिंगर से नहीं करते हैं। तो यहाँ पर दोनों तीनों भाइयों को बिठा दिया है। प्रियंका ने टीका कर दिया है अपने भाइयों का, और अद्वी और ईवी के नाम का भी टीका किया, और उसके बाद फिर लवी इशिता के नाम का टीका किया। सबके नाम का प्रियंका ने ही टीका किया, क्योंकि आज वो लोग भी सॉरी, लवी और इशिता लोग भी लंदन गए हुए हैं। और अद्वी और ईवी तो दूर है यहाँ से, कहाँ आ सकते हैं। संडे का दिन भी था, अगर सैटरडे होता तो हम ही चले जाते उनके पास, बट नहीं पॉसिबल हो सकता। बट प्रियंका से मैंने सबके नाम का टीका करवा दिया था। और यहाँ ये चीज़ मैं मेंशन कर देती हूँ, क्योंकि बहुत से लोग नहीं जानेंगे कि अद्वी और ईवी का क्या रिश्ता है इन बच्चों से। तो सिर्फ दिल का रिश्ता है ये। और लास्ट के जब हम लास्ट ईयर दिवाली सॉरी रक्षाबंधन के आसपास मैं गई थी, क्योंकि दीपिका मेरी फ्रेंड जो है, मैं उसको
अपनी बहन की तरह मानती हूँ, वो भी मुझे बहन की तरह मानती है। हमारा बहनों वाला रिश्ता है। तो उसने मुझे रक्षाबंधन दिया था। रक्षाबंधन, क्योंकि उसके 1-2 दिन बाद ही रक्षाबंधन पड़ रहा था, तो उसने मुझे दिया था। मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रही थी इस चीज़ को, लेकिन उसने जब मुझको दिया तो मैं खुद सरप्राइज़ हो गई इस बात से, और मैंने उसे एक्सेप्ट किया और उसको प्यार से मैंने स्वीकार भी किया। तो उसने यही कहा कि इसमें रक्षाबंधन में हमारा तुम्हारे नाम का तो रक्षाबंधन है ही, बट रामकृष्ण और शिवांश के नाम का भी रक्षाबंधन है और प्रियंका का भी है। क्योंकि जब हम बहनें हुए तो ये दोनों भी तो भाई बहन, ये तीनों सारे बच्चे भी तो भाई बहन ही हुए। तो उसी टाइम से हमारा उसका ये बंधन जो हमारा है और अटूट हो गया, और एक नया रिश्ता बन गया। और अब मैं कहीं भी रहूं क्योंकि रक्षाबंधन ऐसा होता है कि अगर एक बार उसको किसी के नाम का बांध लो तो उसे हमेशा फॉलो करना चाहिए, उसे हमेशा निभाना चाहिए। अब मैं कहीं भी रहूं तो बच्चों का शगन हमेशा जाएगा, बच्चों को हमेशा रक्षाबंधन के दिन मैं विश करूंगी, या सॉरी, इनका क्या बोलते हैं, दीपिका का मैं रक्षाबंधन हमेशा भेजूंगी, किसी भी कंट्री में रहूं या वो कहीं भी रहें। तो ये रिश्ते ऐसे होते हैं कि इनको सबसे नहीं बनाने चाहिए, और जब बनाओ तो इसे फॉलो करना चाहिए, इसे पूरे शिद्दत के साथ, डेडिकेशन के साथ निभाना चाहिए। कोशिश यही करनी चाहिए कि इस तरह का रिश्ता कभी किसी से ना टूटे। तो मेरी कोशिश यही रहेगी हमेशा कि मैं इन रिश्तों को निभाऊं। तो उसी वजह से मैंने भाई दूज पर भी यहाँ पर भी टीका करवा दिया था। हालांकि दीपिका का बाद में मैसेज भी आया था, टीका के बाद शाम, आई थिंक दोपहर तक मैसेज आ गया था उसका। तो मैंने शिवांश को मैसेज पास कर दिया था, और उसने भी वॉइस रिकॉर्डर भेज दिया था अपनी अदवी दीदी को, और ईवी को और इनू को विश कर दिया था। और यहाँ ये मेंशन इसलिए कर रही हूँ कि बहुत से लोग मुझे और दीपिका दोनों को फॉलो करते हैं, उसके सब्सक्राइबर मेरे भी हैं। तो इस वजह से वो कई बार मुझसे पूछ भी चुके हैं कि आपका दीपिका से क्या रिश्ता है। तो हमारा ये एक रिश्ता भी है। आज शायद आप लोग सब लोग जान ही जाओगे, मैंने ये बात आपको बता दिया, कभी मैं इस बात पर नहीं बोली हूँ। तो यहाँ पर मैंने भी मेरी बिटिया को टीका कर दिया है, और सबको टीका हुआ तो उसे कैसे ना करूं। उसके बाद रामकृष्ण ने, शिवांश ने भी दीदी को टीका किया। हालांकि भाई दूज है, बट वो भी हमारे लिए बेटे से कम नहीं है, वो मेरा सबसे बड़ा बेटा है। और उसके बाद फिर मुझे भी मेरे भाई की याद आई, मैंने उसको उसके तस्वीर पर टीका कर दिया। और अपने गन्नू भैया को मैं हमेशा उनको राखी बांध देती हूँ, उनको भी टीका कर देती हूँ। तो उन्हें टीका कर दिया, गन्नू भैया को भी। और उसके बाद फिर हमने सिंपल सा खाना बनाया, क्योंकि तला भुना पूड़ी ये सब खा के बहुत मन ऊब रहा था। तो हस्बैंड ने बोला था कि आज कुछ सिंपल ही बनाना। दाल चावल उनका प्रिय भोजन है, दाल चावल बना दो, अचार दे दो, आलू की भुजिया दे दो, वो खुश होके खा लेते हैं। तो सबने वही खाया। फिर उसके बाद फिर हम थोड़ी देर मूवी वगैरह देखे। शाम को इस दिन बोन फायर नाइट था, तो हम बच्चों को फायर वर्क के लिए बाहर ले गए थे। बच्चों वाला जो डिस्प्ले होता है हमने वही दिखाया था, वो कुछ वही 5 बजे के करीब शुरू हुआ था, और बड़ों का 9 बजे शुरू हो रहा था। तो हमने कहा नहीं, नेक्स्ट डे स्कूल शुरू हो रहा है, तो फिर हम बच्चों का ही फायर वर्क उनको दिखाकर, और उसके बाद मैकडी लेके गए थे, डिनर वहाँ बाहर ही करा दिया था, और फिर हम घर चले आए।
वैसे तो बोन फायर नाइट यहाँ पे 5 नवंबर को पड़ता है, लेकिन क्योंकि 5 नवंबर वीकडेज़ में पड़ रहा है और हाफ टर्म्स फिनिश हो रहे हैं, बच्चों के स्कूल वापस जाएंगे, तो वीकडेज़ में रहेगा, इस वजह से इन्होंने 3 नवंबर को ही यहाँ पे सेलिब्रेट कर लिया। तो एक बार आई थिंक, मुझे जहाँ तक याद है, एक बार तो दिवाली के दिन ही पड़ा था, हमारी दिवाली थी और इनका बोन फायर नाइट था, यानी कि 5 नवंबर को ही दिवाली आई थिंक शायद पड़ी थी। और हमने जो है दिवाली भी सेलिब्रेट किया और ये लोग भी पटाखे छुड़ा रहे थे, तो बड़ा अच्छा लग रहा था उस दिन। हमारा भी सेलिब्रेशन का दिन था और इनका भी। तो हम जैसे ही पहुँचे यहाँ पे बच्चों का फायर शुरू हो गया था, फायर वर्क। तो हमने जो है सबसे पहले तो ये देखा, उसके बाद बच्चों को कुछ राइड कराई, कुछ झूले वूले झुलाए, उसके बाद फिर यहाँ से हम सीधे उनको मैकडी ले गए और खिला दिए। तो डिनर तो उनका यहाँ ही पे फिनिश हो गया, मुझे कुछ जाके घर पे बनाना ही नहीं पड़ा आज के दिन। We're just near the parking. This is my first time I've seen a ticket. No, it's not. Yes, it is. I think it's a No, little bit. I did, and I did. We didn't see them. We better see back to the back. Let's see what's here. Yeah, we'll get there in a minute. I like the yellow one.
तो फ़न फेयर से मैकडी पास में ही था और हम यहाँ लेकर बच्चों को आ गए हैं और हमें वहीं फ़न फेयर में लिलियाना मिल गई थी, प्रियंका की फ्रेंड। तो उसके पेरेंट्स से हमने इजाज़त ले लिया था और उसको भी ले आए हैं और अभी इसको यहीं से हम ले जाके उसके घर ड्रॉप कर देंगे। और बहुत से लोग मुझसे अभी भी पूछते हैं कि मैं कहाँ जॉब करती हूँ, तो मैं यहीं जॉब करती हूँ मैकडी में, क्योंकि मेरे हस्बैंड का एवरी अदर वीक उनका शिफ्ट चेंज हो जाता है। तो उनके शिफ्ट के हिसाब से मैं और कोई जॉब अभी फ़िलहाल नहीं कर सकती हूँ। जब बच्चे स्कूल जाना शुरू करेंगे तब मैं देखूँगी, हो सकता है कि कहीं और भी जॉब ढूँढ लूँ, लेकिन फ़िलहाल तो मैं यहीं करती हूँ। हेलो, बालों पे मत जाना भाई, बालों में मैंने ऑयल किया है तो थोड़ी सी चिपकू चिपकू सा भी लग रहा होगा मेरा जो है गालू वालू, तो इसलिए कोई बात नहीं है। हेयर ऑयल किया था और उधर ढेर सारे कपड़े हैं, वो हस्बैंड ने किए थे। हम लोग ऐसे ही मिलजुल के कर लेते हैं काम। जब उनको टाइम मिलता है तब वो कर देते हैं मेरे लिए, जब मुझे टाइम मिलता है तब मैं कर लेती हूँ। मिलजुल के काम बांट के कर लेना चाहिए। यहाँ तो कोई जो है हाउस सर्वेंट है नहीं, हाउस हेल्पर नहीं हमें मिलता, और एक्सपेंसिव भी है भाई, हम रख भी नहीं सकते हैं। मिडिल क्लास के लोग हैं, इतना हाई फाई तो हमारी ना सैलरी है ना हमारी कमाई है, तो इसलिए हम, और घर का काम कौन नहीं करता, हर कोई जानता ही है। तो इसलिए जब मैं कभी थकी होती हूँ या सोई हुई होती हूँ, कपड़े होते हैं वो सब चादर और वो कर्टन्स वगैरह थे जो हमने दिवाली में साफ़ सूफ करके वो बिन में डाल रखा था मैंने साफ़ करके, तो अब वो उन्होंने आज संडे को से निकाल दिया सब धुल धाल के। कल से फिर बैक टू पवेलियन वर्क शुरू हो जाएगा सबका, और वो भी वर्क पे वर्किंग हो जाएंगे, हम भी वर्किंग हो जाएंगे। और कील मैंने उतारा था क्योंकि मैंने फेस पैक लगाया था थोड़ा सा आज, तो संडे को या कभी कभी जब भी मुझे मौका मिलता है मैं फेस पैक अपना लगा के मसाज वसाज अपना घरेलू उपाय कर लेती हूँ होम रेमेडीज से। तो यही थोड़ी सी वीडियो थी आज का, आज से कल से आज तक मैं जो भी रिकॉर्ड किया, मैंने सोचा कि चलो ये वीडियो का एंड कर देती हूँ और आपसे लेती हूँ विदा। आशा करती हूँ ये ब्लॉग आपको पसंद आया होगा। छोटे छोटे जो भी पार्ट मैंने किए हैं रिकॉर्ड, वो मैंने आपके साथ शेयर किया है। तो कैमरा मैंने उधर रख दिया और हाथों में दर्द होने लग गया था लिए। तो चलिए फिर मैं इस ब्लॉग को यहीं पर एंड करती हूँ, आपसे लेती हूँ विदा। जब भी आपको टाइम मिले ब्लॉग ज़रूर देखना। आशा करती हूँ आपको ब्लॉग पसंद आएंगे। आई नो थोड़े से व्यूज़ कम आ रहे हैं इस समय, बट कोई बात नहीं, त्यौहार का टाइम है। सब जैसे मेरे लिए त्यौहार है, मैं बिज़ी थी त्यौहार में से, आप भी हैं बिज़ी होंगे त्यौहार में, तो ब्लॉग तो पब्लिश ही है। जब भी मन करे, जब भी आपको टाइम मिले देख लेना, कोई अफरा तफरी नहीं है। और बट ये है कि मैंने भी तो इस व्यस्तता में, इस त्यौहार में भी आपके लिए टाइम निकाला, वीडियो अपलोड किया, एडिट किया, तो मैंने थोड़ी सी मेहनत की है, तो आप भी थोड़ा सा टाइम दे देना। लेकिन जब आपको अपने सभी टाइम काम से फुर्सत मिल जाए तब आप उसके लिए भी टाइम निकाल सकते हो। कमेंट करना, बताना कैसा लगा ब्लॉग, और ये सारी चीज़ें तो हर साल शेयर करती हूँ जब से आपसे जुड़ी हूँ। और यस, इसी के साथ लेती हूँ मैं विदा, और मिलती हूँ आपसे फिर एक नए ब्लॉग में। अपना बहुत ख्याल रखिए, जहाँ रहिए सुरक्षित रहिए। बहुत ढेर सारा प्यार आप सभी को। जय श्री राम, बाय बाय।